मुझे इस टॉपिक पे बहुत दिन से भर भर के डीएम और कमेंट्स आ रहे थे, जिसके ऊपर मैं फाइनली वीडियो लेके आ चुका हूँ, जिसका फाइनली एक सॉल्यूशन आ चुका है। तो देखेंगे इसी वीडियो में कि कैसे इसे सॉल्व करना है। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स स्टार्ट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल होनिस्टा को आपको ओपन कर लेना है। आपके पास पहला से ही पूरा सेटअप होगा, अगर नहीं है तो आपको मैं इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद आपको कोई सा भी मेंशन आया हो, सिंपली उसके ऊपर जाके आपको ऐड स्टोरी कर लेना है। सिंपली ऐड टू स्टोरी करने के बाद आपके पास ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। ऐड टू स्टोरी करने के बाद सिंपली आपको ऊपर ड्रॉ का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उसके ऊपर जाके आप इसका जो है बैकग्राउंड भी आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैं फिलहाल जो है ब्लैक बैकग्राउंड यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिंपली जो आपको ऊपर एक साउंड का आइकॉन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली उसके ऊपर आपको टैप कर देना है और इसे ऑन ऑफ कर लेना है। उसके बाद आपको साउंड सुनाई देगी। उसके बाद सिंपली जो आपको इसे पोस्ट कर देना है। पोस्ट करने के बाद आपका ऑडियो यहाँ पे 100% वर्क करने वाला है। कॉपीराइट के इशू की वजह से मैं यहाँ पे गाना नहीं चला सकता, फिर भी आप इसे म्यूट पे सुन सकते हो। मेरा भी ऑडियो पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे चलने लग चुका है। सो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे और वीडियोस देखने के लिए।